हेलो हेलो गाइस, ये क्या है? ये गाड़ी है। ये गाड़ी जाके इसको ये तो गिर गया। ओ नो ओ नो, ये बाबू क्यों गिर गया छोटू सा? और ये भी गिर गया। अब ये हेलीकॉप्टर ये उड़ के जाएगा। ये घर गिर गया, इसको हम खड़ा कर दो। ये कौन गिरा? सब गिर जा रहा है। गाइस गाइस बच्चों, ये देखो, ये देखो, इसे खेलो। ये बच्चों के खिलौने हैं। इस पे बैठ के कौन घूमेगा? इस पे बैठ के, इस पे बैठ के ये टॉमी, इस पे बैठ के ये टॉमी घूमेगा। अरे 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 अरे, ये कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया? अरे ये तो गिर गया। तो कोई बात नहीं, अभी उठ जाएगा, फिर से ये घूमेगा। अब कहाँ जा रहा है? अब अपने दोस्तों को बोल रहा है बैठने के लिए। आ जाओ, तुम भी बैठ जाओ। अरे वाह, अब ये दोनों बच्चे खेलेंगे। अरे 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 अरे, ओ नो ओ नो ओ नो, ये तो गिर गया। फिर से बैठा दिए। अब आप यहाँ आ जाइए, आ जाइए। अरे अरे अरे, ये तो गिर गया। अरे अरे अरे, ओ नो, फिर से गिर गया। खड़ा कर देते हैं। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। अब तुम इसको लो, तुम यहाँ पे पकड़ो, ठीक है?